सारयानु प्यार भरी ते सत्कार भरी सत श्री अकाल। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मैं तुहानू थोड़ा जिहा अपने बारे दसदा कि मैं 1985 विच 29 साल की उम्र दे विच ये काम शुरू किया सी। ये विशिष्ट साहब मेरे क्लास वालों सी, बीएससी असी इकट्ठियां कीती सी, उस तो बाद एमएससी फ्लोरीकल्चर लैंडस्केपिंग करके मैं इस कारोबार दे विच आया। मन च पहला तो खास सी भी मिट्टी नाल जुड़िया होया काम करना है, पर नाल ये भी खास सी भी दुनिया विच पंजाब दा नाम, इंडिया दा नाम रोशन करना, खेतीबाड़ी दे मामले। जदों मैं शुरू किया सी तां जदों भी मैं जो ट्राई किया भी मिला उन्होंने दिनों कोई टेलीफोन या मतलब कोई इंटरनेट या कुछ तो अवेलेबल नहीं, चिट्ठिया नाल लिख के जा कितों खड़ के टेलीफोन करना पैंदा सी जाके, क्योंकि बारहवीं कॉल भी बहुत मुश्किल नाल लड़ियां होंदियां। ते ओ रब दी सफाब नाल मैं सारी दुनिया का चक्कर भी मार के आया। इस चक्कर दे विच ਵੀ ਕੋਈ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਮਿਲੇ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਲਗਰ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਕੋਲੋਂ ਮਿਲ ਗਈ ਜਿਹਨੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬੀਜ ਲੈ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਬੀਜ ਖਰੀਦ ਲਵਾਂਗਾ, ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਾਂਗਾ, ਜੋ ਭਾਅ ਦੇਣਾ ਉਹ ਦੇ ਦਿਓ। ਉਸ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ 3.5 ਏਕੜ 1985 'ਚ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਲਾਏ ਸੀ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੰਨੇ ਮਖੌਲ ਕਰੇ ਕਈ ਸਾਲ ਵੀ ਇਹ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਕਮਲਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਹਕੀਕਤ ਦੱਸਦਾ, ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਲੋਕ ਲੀਕ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਤੁਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਹਿਲਾ ਸਾਲ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ 2-3 ਸਾਲ ਫਲੱਡ ਆ ਗਏ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈਆਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਖਤਮ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਹੌਸਲਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ। ਮੈਂ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਪਕੜ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪਕੜ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਕਈ ਸਾਲ, ਫਿਰ ਉਹ ਫੇਲ ਹੋਣ ਦੇ ਚਾਂਸ ਘੱਟ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਸਫ਼ਰ ਹੋਇਆ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸਾਰੇ 'ਚ ਫੁੱਲ ਲਾ ਕੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਵਾਧੂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋੜਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ 1 ਏਕੜ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੈਸੇ ਕਮਾ ਸਕਣ। ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਨੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਆਲਾਂ ਦੀ ਫਸਲ, ਕਣਕ ਦੀ ਰੱਬੀ ਫਸਲ 'ਚ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰੱਬੀ ਦੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਮਤਲਬ ਕਿਉਂਕਿ ਗਰਮੀਆਂ ਵਾਲੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਬਾਹਰ ਯੂਰਪ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਲੀਆਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ, ਤੋੜੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਤਾਂ ਲਗਾਉਂਦੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਫਾਰਮਰ ਨੂੰ ਜੋੜਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਬੜੀ ਇਸ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਬਹੁਤ ਫਾਰਮਰ ਆਏ ਤੇ ਗਏ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਫਾਰਮਰਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਫੁੱਲ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਫੁੱਲ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਫੁੱਲ ਲਾਉਣੇ ਨੇ। ਉਹ ਫੁੱਲ ਲਾ ਕੇ ਇੰਟਰਸਟ ਨਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਘੁੰਮਣ ਚਲੇ ਗਏ ਤਾਂ ਜੀ ਬੜਾ ਪੰਗਾ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਵਿਆਹ ਆ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਕੱਠੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਰੁੱਖ ਹੈ 1992-93 ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੋੜਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪ ਖੇਤੀ ਕਰਨ। ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ ਇੰਨੀ ਬੜੀ ਸਫਲਤਾ ਮਿਲੀ, ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗਰੋਅਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 2-3 ਏਕੜ ਆਪਣੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਠੇਕੇ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਕਣਕ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ ਅਤੇ ਬੜੇ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਹੋਰ ਬੜਾ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਤਮੰਨਾ ਸੀ ਵੀ ਲੋਕ ਚੈਰਿਟੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਕਰਨ ਨਾਲ ਨਾ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੀਨ ਭਾਵਨਾ ਜਾ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦਾਨ ਦਿੰਦੇ। ਜੇ ਉਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਬੜੇ ਸ਼ਾਨ ਨਾਲ ਮਾਣ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੀ ਆਪਦੀ ਮਿਹਨਤ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਆਪਦਾ, ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਇੰਪਾਵਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਲੇਬਰ ਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਰ ਨੇ, ਮੈਂ ਆਪ ਵੀ 400-500 ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪਲਾਏ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੈਂ 90% ਜਿਹੜੀ ਇੰਪਲਾਇਮੈਂਟ ਆ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ, ਜਨਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਪਾਵਰ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਖਾ ਪੀ ਕੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਨੇ,
जी असली कमाई कर दी ने अपने देह जोड़ दिया ने पढ़ाई कर दिया ने मैं उन्होंने डिवेलप करके बहुत खुशी होगी। जेड़ा मेरा एक ग्रोअर है उन्हें भी 5-4 लेबर लाए उदो अगे भी लेबर लाए तो इस तरह करके ये एक प्रोग्राम काफिला चलता गया। हूँ असी इतने 1500 एकड़ के ऑर्डर के हिसाब न फुल लाने तो बहुत बहुत फार्मर पर मैं वैप्रो का जोड़ा ये सरदार अवतार सिंह उन्होंने गुड ग्रो फगवाड़ा वाला सिस्टम है ना इतने इंप्रैस बहुत है। मैं पहला मैं सुभाविक ही कित मतलब सुभाव ही नहीं बनता किसी तरीके ना। मैं जो हूँ गया उ जाके देखिए इन्हों सारा सिस्टम मैं बहुत इंप्रैस हूँ। मैं हूँ ज़्यादा तो ज़्यादा फुलों की खेती ये गुड ग्रो सिस्टम पर लगानी ताकि ये जे हम विंटर के जिमें गन्ने के नाल होर फसलों के नाल जोड़े सिस्टम के आगे जे भी ये फुलों की फसल बहुत ज़्यादा फिट होंगी है। दूजी गल सब्जियां वांगू ये नहीं भी मुल मिलू कि नहीं मिलू साढ़े इस तरह का सिस्टम है भी असी साढ़े को एक साल पहला ऑर्डर आ जाए हूँ जिमें हूँ जे असी अक्टूबर च बीजना है सारिया चीज़ा उन्होंने ऑर्डर साढ़े को आ गए हैं उन्होंने रेट फिक्स हो गए ने उन्होंने असी बहुत देर दे यील्ड दे स्टैंडर्ड कढ़े हुए ने भी एक क्रॉप का इन्नी यील्ड आती है इन्ना प्राइस है। फार्मर्स नूं मैं हिसाब रखे मोटी फसल तो लैके पतली तक मतलब मोटी तो लैके बरीक फसल तक 70,000 रुपए तो लैके 1.5-2 लाख रुपए के कणक के सीजन च बटन का रख्या होया मतलब एक निश्चित किया होया भी इन्ने क बंदे नूं कमाई हो जाए तो वो इन्हां करके छोटे परिवार अपनी लेबर करके अपनी मेहनत करके ये जो वध पैसे कमा सकते ते वो चीज़ नूं मद्देनज़र रखते हुए असी उन्हें सारा प्रोग्राम इस बार जो इंप्रैस मैं बहुत होया तो मैं अपने चमन लाल वशिष्ठ जी जोड़े कि मेरे क्लास फैलो भी ने इन्हों क्या मैं क्या भी मैं ये चाहगा वध तो वध लोग इधर मतलब साडा एक एक क्रॉप जरूर लाउण तां कि उहदे नाल उहनां नूं नैट इनकम का पता लग जाए भी साडी किन्नी हो जाए। वो जिहड़ियां जिवें सब्जियां भी बेचदे आपां उह ठीक है बहुत ज़्यादा कमाई हुंदी आ सब्जियां चों पर कई बार ये भी हुंदा भी कुछ भी नहीं हुंदा एक फसल इहो जी भी लाई जाए जिहदी ते गरंटी होवे भी हाँ जी हो ही जाए असी फसलां उही लैंदे आ जे लाउने आ हुण जिहड़ियां हो सकन क्योंकि 35 साल हो गए सारे तजर्बे करदे आ ते इस भावक नाल मैं इस चीज़ नाल जुड़न जा रहा ते मैं सारे किसान भरावां नूं जो इस नाल प्रोग्राम फगवाड़ा वाला गुड ग्रो सिस्टम के नाल सरदार अवतार सिंह के प्रोग्राम नाल चमन लाल जी के प्रोग्राम नाल ते होर अपने कुलदीप सिंह होनी जिहड़े कि ऑर्गेनाइज करदे प्रोग्राम नाल जुड़े हुए जिमीदार ने मैं उन्हां नूं रिक्वेस्ट करूँगा ट्राई करके देखो तुहानूं अपने आप ही सफलता प्राप्त होएगी। मैं एक होर बड़ी इस मैं गल कहनी चाहना भी अपने बंदियां नूं जदों भी कोई नवी चीज़ करते ने ना उन्होंने डरदे डरदे करते वो बड़े जक नाल करते ने। मैं जो हॉलैंड च गया पहली बारी तो उन्होंने मैनू पूछा भी तुसी ये नॉर्मल खेती करनी है या डच स्टाइल करनी है। मैं पूछा भी डच स्टाइल की होया कहिंदे असी पहले दिन तो ही यह चलते हैं भी हर एक चीज़ को परफेक्ट तरीके नाल करना हाफ हार्टेड तरीके नाल नहीं तुरना अद्धे दिल नाल भी कर लिए कि नाल रे पास होइए फेल होइए कहिंदा असी ये चीज़ तां करते हैं तां कि असी अज तक फेल नहीं होए। मैं कहा मैं डच स्टाइल नाल ही करूँगा अज तक असी परफेक्ट अपने पहले दिन तो ही यह मद्देनज़र रख के चलते हैं भी हर फसल में हर जो भी काम करना शुरू करते हैं उन्हों प्रॉपर तरीके शुरू करो तो यह नहीं भी अच्छे खर्चा बद हो गया घट हो गया उन्होंने सिरे लाने और कदे फेल नहीं होंगे भाई। एक होर है फसलों के आप सारिया फसल ओपन च लाने उधर दे जुड़े हुए हैं कदे मीह पै गया तूफान आ गया कदे कुछ हो गया ये सारिया चीज़ों के बीच निकलना पैंदा है। जिहड़े बंदे ने पहले साल फुल लाने साढ़े ला के छड़ते उन्हें छड़ दिते जिहड़े बंदे ने 2-3 साल धक्के धुके खा ले वो 20-25 साल के 30-30 साल के हुण तक भी साढ़े नाल ही जुड़े इस करके पहले साल हाफ हार्टेड नहीं होना हर प्रॉब्लम तो बाद तुसी बहुत चंगी चीज़ सीखते हो
अगली बार तुम बहुत चंगी तरीके करो। मैं थोनों सारे ये कहंगा भी इस चीजा जदों तक तुसी कोई भी कम करो जमीन ते करो 10% ता तुहाडा कदे मीह नाल कदे चक्कड़ नाल नाल गुआंढी दा खाल टुट गया तां खराब हो जांदे। हर रोज बंदा एक्सपैरिमेंट करके देखे, एक्सपैरिमेंट देखे कुछ ना कुछ उहनूं इह नहीं पता भी किहड़ी कोई ना कोई क्रॉप आपदे फिट आई जांदी आ बंदे दे जिहड़ी कि बंदे नूं सक्सैस बनी नूं लै जांदी। जरूरी नहीं है भी फुल आन सब्जियां भी आ सकदियां ने, साडे कोल बहुत तरह के होर प्रोग्राम हैगे ने साडे कोल। असी हौली हौली मैं तां कहिंदा थोड़े ऑर्गेनिक सिस्टम नूं मैं जर्मन दियां मंडियां च इस तरह बेचा, तुसीं आप हैरान होवोगे भी ये सानूं अज तक कित्थे रहे। असीं ये जिहड़ा प्रोग्राम है साडे इत्थे मुल पाउण वाले मुल हीरे का मुल पाउण वाला भी जोरी चाहिए होंगे ने ना, साडियां ये हीरे जिहड़ियां फसलां ने हीरे वालियां ने ये जिहड़ियां तुसीं जिहड़े ये प्रोग्राम नाल करदे हो अपना फगवाड़ा गुड ग्रोथ सिस्टम नाल करदे हो प्रोड्यूस करदे हो ये आम जगह दे आम बंदियां दे समझ आउण वालियां नहीं है जी। आपां उह जगह नूं टारगेट करिए जिथे सानूं मुल भी वाजिब मिले, असीं कर भी प्रोपर तरीके नाल रहीए। मैं तुहाडे नाल जुड़िया रहांगा ते हर हर प्रोग्राम च तुहाडे नाल जुड़ांगा ते जो भी करना चाहोगे। आपां किसान भरावां नूं इस जिहड़ी हुण प्रॉब्लम आई हुई है पानी दी है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, सारिया चीज़ों दी प्रॉब्लम आ रही ने, मार्केटिंग दी प्रॉब्लम आ रही है, कितों किधर नूं असीं जा रहे हैं, इन्हां चों बाहर कढ़न दा सारे विचार करके प्रॉपर तरीके नाल सारे सिस्टम बना के इन सारिया चीज़ों के मैं SOP SOP कहिंदे स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर लिख के नहीं पढ़ते जिवें अपने तुसीं PAU की किताब लैंदे हो जिहदे च लिखिया हुंदा भी जी आह पैकेज प्रैक्टिस। ये सारिया चीज़ों रिटन पैकेज प्रैक्टिस बनावे प्रॉपर तरीके चलेंगे। मैं चाहांगा भी ये प्रोग्राम नूं अगे तो अगे लैके जाइए, आपां कला पंजाब नहीं पंजाब तो बाहर भी निकलीए दुनिया च भी निकलीए। इस वास्ते जो भी कोई सवाल होएगा मैं बाकी हुण उस सवालों के जवाब दिंदा रहेगा, उहदे नाल अपनी लड़ी ज़्यादा जुड़ूगी। मैं अपने बोलन नालों मैं कहूँगा सारे मेरे तो क्वेश्चन पूछण ते मैं उन क्वेश्चन का जवाब दे के आपां ज़्यादा क्लीयर कर सके। सत श्री अकाल, धन्यवाद। हाँ जी, जिहड़े वीर दा कोई सवाल आ वो अपने आप नूं आप ही अनम्यूट कर सकदे आ। ढिंडसा साहब तुसीं भी अनम्यूट कर लो अपने आप नूं एक बारी तां ना। हाँ जी विशिष्ट जी अनम्यूट कर लो तुसीं भी। ढिंडसा साहब तुसीं अपने लैपटॉप तो अपने आप नूं अनम्यूट करियो। विलखण विशा जिहदे विच आपां नूं स्कोप काफी बनदा दिसदा। अवतार सिंह ढींसा होणी जी है एशिया ते पैसिफिक कंट्रीज दे फुलां दी एसोसिएशन उहदे प्रेजिडेंट रहे बड़ी देर। निशाने खालसा नाल इन्हां नूं सत्कारिया गया SGPC कोल। ये डायरेक्टर रहे आ बहुत लंबा देर स्टेट बैंक ऑफ पटियाला दे, ये डायरेक्टर रहे आ नबार्ड दे, ये रहे पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी दे बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट के मैंबर रहे, उत्थे भी सिंध वसाई किसान इंट्रस्ट वास्ते करदे रहे। अजकल ढींसा साहब वाइस प्रेजिडेंट ने पंजाब एग्री एक्सपोर्ट कारपोरेशन, ये किसान ने पहले किसान जिन्होंने पंजाब के विचों उठ के इंटरनेशनल पद्धर के उत्ते एक पंजाब नूं नामक लिया के दिता। वो भी गल करके एक
बीजा की क्वालिटी करके, दूसरा बीजा की क्वालिटी करके। इस वेले तकरीबन ये 34 देशों को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। ये अपन एक एवेन्यू खोलिया, एक रास्ता खोलिया, बदल खोलिया जिहड़ी इन्होंने गल कही है। ये साडा जिहड़ा है बाहर बीज भेजण का प्रोग्राम एक साल पहला तैयार हुंदा, उहदा की रेट आ, उहदा की जिहड़ा ते कदों बीजा जाना, कदों तैयार होना, ये तो ढींसा साहब तुसीं ना कुछ प्रैक्टिकल प्रैक्टिस दस्से हो क्यों नहीं इहदे नाल, क्योंकि बड़ी सैट आई आ। परसों पखवाड़े आए थे ते कहिंदे वे यार मैं पहला क्यों ना आ गया, ते मैं उन्होंने कहा, मैं क्या अस तो बाजा मारते रहे, बाजा मारियों बुलाया कई बार ना, कई बार ना, पर ढींसा साहब परसों आए आ जब जाके तभी सवेरा सानू लोड़ा, साडे पंजाब लोड़ा, साडे देश लोड़ा। अज भी जिस समय ते गल कर रहे हैं बाहरले पासे मुश्कारा करके किसान बड़े ग्रस्त जा रहे हैं, हिरदा रूझ रहे हैं, तो मैं इन्नी तो बेनती जरूर करूंगा ढींसा साहब तुसी कुछ किन्ना बी पैंदा, किन्ना झाड़ निकलता, ये 5-7 गल्लां, किन्ने पैसे आउंदे आ रिटर्न, ये 5-7 गल्लां तुसी, ये सवाल भी आने आ, आपां पहले शेयर कर लईए कदों बिजाई हुंदी आ, किन्नियां किस्मां दे फुल। साडी जिहड़ियां फसलां ने ये पहली अक्तूबर तो बीजनियां शुरू कर देने असीं, ते अद्धियां फसलां डायरैक्ट लगदियां ने, ते अद्धियां फसलां जिहड़ियां ने ओह पनीरी नाल लगदियां। यदि पनीरी असी अपने को सिस्टम च बनाया हुआ पूरा जिस बना के सप्लाई करते हैं, तो बीज असी वैसे अपने को मुल पहला फिक्स करते हैं सारा, उसकी यील्ड के डाटे साडे कोल हैगे ने, असी एवरेज यील्ड देने। जे कोई चीज 700 किलो निकलती असी 500 दसते हैं, वो 300 भी बंदा कढ लैंदे ने, कई कई 700 भी कढ लैंदे। इस करके एवरेज यील्ड का जिहड़ा है वह सिस्टम असी पहला दसते हैं। दूजा हैगा भी इन्हों की पेमेंट के विच भी शड्यूल बने हुए ने साडे प्रॉपर, भी कदों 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 बिजली, जिवें जिमीदारां नूं जदों फसल ला के थोड़ी जी वड्डी हो गई गुडाई गुडूई ते खर्चे हुंदे ने उहदे च भी असीं हैल्प करदे हां, फिर असीं मार्च दे विच भी हैल्प करदे हां, फिर जदों फसल के पक के तैयार होंदी अद्धे पैसे जदों दे दिंदे हां, फिर बाकी जदों फाइनल पेमेंट मतलब हो जाती है क्लीन करके आ जाता बंदा, असीं फाइनल क्लीनिंग का सिस्टम भी आपके कोल ही रखिया सारिया चीजा मशीना मशीना, क्योंकि असी वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड कैम किया, असी 99.9% क्लीन विदाउट एनी वीड सीड, कोई वीड सीड नहीं हुंदा, कोई ब्रेता नहीं हुंदा, कोई मिट्टी, जिन्या दुनिया के 10-12 यहो जे देश ने भी जे एक गर्द भी चली जाए तो भी जापान वर्गे मुल्क जस्ट भी नहीं अलाउ करते, आस्ट्रेलिया जिहड़ा एक मिट्टी का कणका भी नहीं अलाउ करता। असीं ये चीजा नाल सारिया स्टैंडर्डाइज करके उन्हें जो मशीना आप होके मिलदियां तो है नहीं कि कितने भी अपने आप ही डिजाइन करके बनवाइया, हुण सारे प्रोग्राम नूं असीं मैनेज करते हैं। ये एक अक्तूबर तो साड़ी बिजाई शुरू हो जानी है, ते ये असीं चाहुंदे हुंदे भी अक्तूबर के एंड तक असीं खत्म कर दईए, वध तो वध पहला हफ्ता नवंबर का, उस तो बाद असीं बिजाई नहीं करवाउंदे क्योंकि क्रॉप लेट हो जाती। पहला तो अभी सितंबर तो शुरू करते सी, पर हुण कई साल हो गए 10-12 साल का जिहड़ा वैदर है वह सितंबर का वैदर गर्मी ही चलता है। असी जदों प्रोग्राम शुरू करते हो जदों रात का टैंपरेचर 20-23 डिग्री के जेडे 3-4 दिन आ जाए, चाहे वह सितंबर के आ जाए चाहे अक्टूबर के आ जाए, तो ये फसल सारिया पक के अप्रैल के एंड च मई च तैयार हो जाएं ने, तो असी उस बाद क्लीनिंग करके इन्हों भेज आ सारा सिस्टम है सर। बाकी की ये दवाई बूटी की, पर मैं कहना फैपरो जरा सिस्टम है तो वाड़ा गुड ग्रो सिस्टम नाल, मैं लगता मैं वो चीज़ा थोड़े मैं तो सीखनी पैनी ने, तो ही फॉलो करोगे जरा सिस्टम नाल, तुसी साडी एग्रोनॉमी नू चेंज करके अपनी एग्रोनॉमी बना लेनी है थोड़ी, मैं पता है ठीक है, है?
क्योंकि साडा तां असीं तां प्रोग्राम रूटीन वाला लाने आ, तुसीं कणक दा पाउंदे हो 5 किलो 4 किलो बीज, हसी पाउंदे ने लोक पाउंदे ने 35 किलो हैं तुहाडा। हुण असीं मैं चाहूंगा भी इस सिस्टम नूं वध तों वध हंगारा देण लई आपां इह सिस्टम शुरू करना। मैनूं तां बहुत इंप्रैस्ड आ मैं। 5 किलो बीज, 1.5 किलो बीज, 1.25 किलो बीज पाउंदे आ जी, 5 किलो नूं तां 3 किले बीज दिंदे आ। अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड। 32,000 दाणा। हाँ जी, मैं सिर्फ जापान च सुनिया सी भी प्रसीजन सीड सोइंग उथे नंबरां नाल बीज बिकदे आ, चली जांदी आ जोन च, मैं उहदे च बैठा। बहुत ही वधिया, तुसीं बड़ी सटीक जानकारी दित्ती आ। ते जिहड़ा इह फगवाड़ा क्रिटिकल क्रॉपिंग सिस्टम है, स्पैशली जदों आपां गल करदे हैगे शुगर कल्टीवेशन की, ते इहदे विच ढींसा साहब साडा इक मिशन है, एक साडा इह एम है कि असीं एक जिहड़ी लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप है उह फार्म दी सिक्योरिटी बणे, ते उहदे विचों जिहड़े बाकी दे खर्चे कटे। ते इह जिस तरह कॉटन बेल्ट है उहदे विच कॉटन दी सिक्योरिटी बणे फार्मर दी, इसे तरह जो है शुगर केन बैल्ट है शुगर केन सिक्योरिटी बने, तो जोड़िया फुलों दिनिया भी किस्म ने जिन्या भी जनरल है वह सारिया मेरा ख्याल बहुत वधिया ढंग फिट हो गई और जी क्वालिटी है वह भी बहुत ज्यादा वधिया होगी। तो मैं वैसे लगता तो इस तरह ही है कि करते हो प्रैक्टिस करते हो ये आप गन्ने दे विच इस वेले नूं लैके आवांगे, इहदे नाल की होगा जिहड़ा शुगर केन है सिक्योरिटी पाउंगी, पर नाले नाल जिहड़ी तुहाडियां फसलां ने उह वी जाणगे फार्मर नूं पूरी सिक्योरिटी मुहैया करनियां ने। ते इस करके बहुत ही तुहाडे ऋणी आ कि तुसीं इक इहो जिही संभावना पैदा करती है पंजाब दे विच। पहलां तां तुसीं पंजाब दा तुहाडे अपने देश दा जिहड़ा सारी दुनिया दे विच मान रोशन कीता पंजाब दा, स्पैशली जिहड़े हैगे अपने ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਸੀਡ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਦੋ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇਨ ਦਾ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਫਾਰਮਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਸ਼ੂਗਰ ਕੇਨ ਤੋਂ ਅਤੇ ਦੂਜੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਸਿਕਿਉਰਡ ਇਨਕਮ ਦੇਣਗੀ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਹੈਗਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਫਗਵਾੜਾ ਗੁੱਟ ਕ੍ਰੋਪਿੰਗ ਸਿਸਟਮ, ਇਹਦੀ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਪੰਜ ਕੁਦਰਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਿਹੜੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਪੰਜ ਤੱਤ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਜੁਡੀਸ਼ੀਅਸ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਆ ਖੇਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਆਧਾਰਿਤ ਆ। ਤੇ ਸਾਰਾ ਹੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਗਰੀ ਬੇਸਡ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੇਤੀ ਦੀਆਂ ਇਸ ਵਕਤ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਮਾਜ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਜੇਕਰ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹ ਨੇਚਰ ਦਾ ਜੋ ਜੀਵਨ ਚਲਾਉਣ ਦਾ ਰਵੱਈਆ ਜੋ ਉਹਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਜਿਸ ਨੇ ਆਪਾਂ ਸਮਝ ਕੇ ਖੇਤੀ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਸਲੇ ਹੱਲ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਚੁਰਲ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਕੰਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ, ਸਾਡਾ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋਊਗਾ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਫੂਡ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਊਗਾ, ਸਾਡਾ ਸੋਇਲ ਪੋਲਿਊਸ਼ਨ ਜਿੰਨੇ ਕਰ ਕੇ ਜੋ ਕੁਛ ਰੁਪਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਐਗਰੀ ਬੇਸਡ ਪ੍ਰੋਜਨੀਆ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੱਲ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ। ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਤੰਦਰੁਸਤ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ, ਮਿਸ਼ਨ ਤੰਦਰੁਸਤ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਵੀ ਤਾਂ ਕਿ ਜਰ ਮੁਕਤ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕਰੀਏ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਣਾਈਏ, ਵਧੀਆ ਖੁਰਾਕ ਹੋਵੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਚੰਗੀ ਸਿਹਤ ਹੋਵੇ, ਲੰਗਰ ਲੋਕ ਮਤਲਬ ਖੁਸ਼ ਰਹਿਣ, ਬਸ ਇਹੀ ਸਾਡੀ ਮੇਨ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਖਰਾਬ ਹੋਏ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਜਵਾਕਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਗੰਦ ਪਾ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਬਿਲੀਵ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਢੀਂਡਸਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਤੰਦਰੁਸਤ ਪੰਜਾਬ ਆ ਉਹਦੀ ਆਪਾਂ
बट कर दे कोई नहीं ना है ये आप लोग बिच पवे हूं ती मैं ओनू बदल के मैं इधर सुधारना पैना है। खान पीन देखो कोई बंदा नशा करता अपने रूह न करता है एक दुध गंदा कोई पी रे प्याला रे पै रे ओनू पता ही नहीं भी की हो रहा है वो तो उदो भी खतरनाक। बिल्कुल सही है ठीक सो तो बड़ी अपोज थोड़ी पॉजिटिव है ते जिस वेल जी आप रसायनिक खेती की जिस वे गल होंगी तो मैं तो इस तरह लगता है कि साइंटिफिक लीगलाइज अडल्ट्रेशन इन फूड है क्योंकि यह नेचर है वह एक निजम है जो आहार तैयार कर जीवन का ही जिस वे आप जो निजम है आहार तैयार करने का वनू आप नहीं फॉलो करा तो जो सा बहुत बड़िया मुश्किल खड़िया हो जिस तरह आप देख रहे हैं भाई समाज में बड़िया घातक बीमारियों का बोलबाला है इस वे ही सारिया आप काबू कर पावे जो जो सा जो फूड है या जो सा आहार है ये शुद्ध होगा शुद्ध होने का मतलब की है भी आप जो जीवन के जो नेचर का जो कुदरत है भोजन तैयार करता निजम है जेकर आप आओ कट्ठे होके सारे करी